Human Evolution Part 2. Hey friends, so let's start with another video of human evolution, which is part 2. In the previous video, we have studied about the early human ancestors and of course about the introduction to the human evolution. It's very important to know about the early human ancestors before studying the second part of human evolution. Here we are going to study about the human types of Pleistocene epoch of Cenozoic era. This is the time period where actual human arises. There we can see, yes, they were humans and we were evolved from those humans, and there are certain qualities that they adopted which is still being, you know, still being continued by us. So first of all, start with the Pleistocene epoch of Cenozoic era, which is actually divided into three different zones. First of all is the early Pleistocene epoch. The second one is the middle or the in between Pleistocene epoch, which is the middle Pleistocene epoch, and the last one is the late Pleistocene epoch. So there are three different zones, which is early, middle and late Pleistocene epoch. Starting with the early Pleistocene epoch, it includes the two different species of, or two different, we can say, fossils or of humans, that were Australopithecus and Homo habilis. So let's start from the early Pleistocene epoch, including Australopithecus and Homo habilis, with the Australopithecus, also known as African ape man. Australopithecus, also known as African ape man, it was discovered. Its fossils were discovered from late Pliocene. Remember, it's the time period late Pliocene and early Pleistocene rocks about 5 million years ago in South Africa. So it was discovered about 5 million years ago in the Pleistocene epochs, rocks. Early Pleistocene epoch, because it's early Pleistocene epoch, right? Also known as African ape man, Australopithecus, remember. And its fossils were discovered by Raymond Dart. It's very important to know that who is the scientist behind it. So the scientist behind it is Raymond Dart. He discovered the fossils of Australopithecus, and he this Australopithecus is supposed to be the first human type, because we have said here that the humans ke abhi shuruaat ki jo very start of the characters which were like very very similar to humans, to wo jo hai Australopithecus se shuru ho jate hain. तो यहाँ पे जो है फर्स्ट ह्यूमन टाइप जो है ऑस्ट्रेलोपिथिकस माना गया है. अब इसके करेक्टर्स क्या क्या है जो हमें ये कहने पे मजबूर कर देते हैं कि हाँ भाई ऑस्ट्रेलोपिथिकस जो है वो फर्स्ट ह्यूमन टाइप है. सो द करेक्टर्स दैट इट हैड इज फर्स्ट ऑफ ऑल इज द क्रेनियल कैविटी. जो क्रेनियल कैविटी है इसकी, जो मतलब कि जो इसके फर्दर जो क्रेनियल पोर्शन होता है, ब्रेन का पोर्शन जहाँ पे ब्रेन प्रेजेंट है, तो वो क्रेनियल कैविटी जो है वो कितनी है, 600 सेंटीमीटर क्यूब. रिमेम्बर, जितनी ज्यादा क्रेनियल कैविटी इंक्रीज करती जाएगी, उतना ज्यादा जो है इंटेलिजेंस जो है इंक्रीज होती जाएगी विद एवरी फर्दर ऑफ द ह्यूमन टाइप्स. तो आगे जितने भी हम ह्यूमन टाइप्स पढ़ेंगे, वो सारे के सारे अपनी क्रेनियल कैपेसिटी ज्यादा दिखाते हुए नजर आएंगे, जिससे हमें पता चलता है कि यस, देयर इज अ एवोल्यूशन which has taken place. So over here the cranial cavity is 600 centimeter cube, and they had large sized canines and incisors. If you know the dentition of human type, we know that canines and incisors they are in the present human beings, they are very short and they are used for just chewing a little bit of soft food, because we eat soft food, we don't eat raw food that much, so that's why. But in the previous period, they had long sized canines and incisors because they had to eat somewhat of a carnivorous mode, and they were less of a ripened food, ya paka hua khana wo kam khate the, right? The third quality that they had, the third character they had was well developed supraorbital ridges. Now what is supraorbital ridges? So supraorbital ridges जो है वो frontal portion होता है skull का, जो माथे के side का जो portion होता है. So you can see the picture on the screen, ये जो है दिखा देगी कि इससे आपको समझ आ जाएगा that what's the supraorbital ridges and how we can say that they were well developed in the Australopithecus. So यहाँ पे screen पे you can see supraorbital ridges.
The next character is the absence of chin. The absence of chin bhi iski ek character hai jo ki man ke saath bahut match karti thi. The next character is the erect or semi-erect posture. To jo khada hona jaise ground ke upar jo hai erect khade hote the ya semi-erect kind of posture tha jo semi jo australopithecus ka dekha gaya tha. Next was the bipedal locomotion ki dono pairon pe chalne wale jo hote hain unko bipedal bolte hain kyunki humne gorilla mein dekha tha ya chimpanzees mein dekhenge to wo char apne ki चारों के चारों लिम्स को यूज करते हैं चलने के लिए बट ओवर हियर वी कैन सी इट्स अ बाइपेडल लोकोमोशन. नेक्स्ट इज ब्रॉड बेसिन. तो जो उनका चौड़ाई थी वो ज्यादा थी. मैन लाइक टीथ थे. एब्सेंस ऑफ साइमियन गैप. सो दीज वर द करेक्टर्स ऑफ ऑस्ट्रेलोपिथिकस. अब ऑस्ट्रेलोपिथिकस में ये पाया गया कि वो जो है वेपन्स यूज करते थे जो कि हड्डियों से या बोन्स से बने होते थे. जो स्पीशीज हैं ऑस्ट्रेलोपिथिकस रोबस्टस एंड ऑस्ट्रेलोपिथिकस बॉयसाई दे आर ऑल्सो इवॉल्व फ्रॉम द अफ्रीकन एप मैन विच इज ऑस्ट्रेलोपिथिकस. इस अफ्रीकन में एप मैन से बहुत सी स्पीशीज और निकल के आई थी जो कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस रोबस्टस एंड ऑस्ट्रेलोपिथिकस बॉयसाई मानी जाती है. द नेक्स्ट इज दी होमो हैबिलिस. अब जो होमो हैबिलिस है उसको जो हैंडी मैन कहा जाता है या स्किलफुल मैन कहा जाता है या टूल मेकर भी कहा जाता है. हैंडी मैन, स्किलफुल मैन, टूल मेकर, होमो हैबिलिस. इसको जो है माना गया है कि ये शायद जो है इवॉल्व हुआ है ऑस्ट्रेलोपिथिकस एफ्रिकेनस से अबाउट 3.5 मिलियन ईयर्स अगो. अब देखो वो जो ऑस्ट्रेलोपिथिकस है वो 5 मिलियन ईयर्स अगो पहले हुआ था. उसके बाद 3.5 मिलियन ईयर्स अगो ये जो है होमो हैबिलिस हुआ. इसका जो डिस्कवरी है ये कब आया होगा, 3.5 मिलियन ईयर्स अगो पहले. एंड इट इज सपोज टू बी द फर्स्ट एंसेस्टर ऑफ होमो सेपियंस. तो होमो सेपियंस का जो पहला एंसेस्टर है वो होमो हैबिलिस को माना गया है. इसकी जो फॉसिल्स है उसको डिस्कवर किया गया था बाय मैरी एंड लुइस लीके. एंड इट इज कंसिडर्ड एज अर्ली ट्रू मैन. इसको अर्ली ट्रू मैन की तरह कंसिडर किया जाता है. इसके करेक्टर्स क्या है कि इसकी क्रेनियल कैविटी जो है 735 सेंटीमीटर क्यूब है. बाइपेडल लोकोमोशन है. दे यूज चिप्ड स्टोन टूल. सो ऑल्सो दे कॉल्ड एज द टूल मेकर्स. एंड इन्होंने जो है कम्युनिटी लाइफ शुरू की थी केव्स के अंदर. तो ये पहले ह्यूमन्स थे कौन से, होमो हैबिलिस, जिन्होंने कम्युनिटी लाइफ शुरू की थी केव्स के अंदर. तो इस तरह से हमें पता चल जाता है कि किस तरह से जो है चेंजेस आ रहे हैं स्टार्टिंग फ्रॉम ऑस्ट्रेलोपिथिकस to the Homo habilis in the early Pleistocene epoch. Now let's move towards the middle या mid Pleistocene epoch के अंदर. तो अब हम शुरू करते हैं मिड प्लेस्टोन इपॉक. तो जो मिड प्लेस्टोन इपॉक है इसमें क्या किया देखा गया था कि अराउंड 1.7 मिलियन ईयर्स अगो, क्योंकि अभी 3.5 के बाद हम आ गए हैं 1.7 पे. तो अराउंड 1.7 मिलियन ईयर्स अगो क्या देखा गया कि होमो इरेक्टस जो है, इरेक्ट मैन कहा जाता है, जो होमो इरेक्टस है किससे इवॉल्व हुआ था, होमो हैबिलिस से. देखो ऑस्ट्रेलोपिथिकस के बाद आया होमो हैबिलिस. होमो हैबिलिस कहां से माना गया है इवॉल्व होता है, ऑस्ट्रेलोपिथिकस से. और होमो इरेक्टस कहां से इवॉल्व हुआ, होमो हैबिलिस से. तो इस तरह एक चेन की लिंकेज हो गई. तो होमो इरेक्टस इवॉल्व फ्रॉम दी होमो हैबिलिस एंड ग्रेजुअली स्प्रेड टू जावा, चाइना एंड यूरोप. तो ये रीजन बताए गए हैं कहां पे जो है मिड प्लेस्टोन इपॉक में ह्यूमंस की एवोल्यूशन फर्दर हो रही थी बाय दी presence of different species. तो यहाँ पे जो mid Pleistocene epoch है इसमें भी दो different human types आते हैं जो कि है Homo erectus. Erectus पहला जिसको Java ape man कहा जाता है और दूसरा है Homo erectus pekinensis. The next one is the Homo erectus pekinensis जिसको peking man भी कहा जाता है. तो mid Pleistocene epoch के अंदर भी दो ही आते हैं, Homo erectus erectus and Homo erectus pekinensis peking man, जैसे कि early Pleistocene epoch में आए थे Australopithecus and Homo habilis. तो शुरू करेंगे Homo erectus erectus Java ape man से. Java ape man की जो है discovery हुई थी इन द बैंक्स ऑफ सोलो रिवर. तो सोलो रिवर के जो साइड के जो पोर्शन जिनको हम बैंक्स कहते हैं वहां पे जो है ऑफ बाय यूजीन डुबोइस. तो यूजीन डुबोइस इज द साइंटिस्ट हु डिस्कवर्ड द फॉसिल्स ऑफ होमो इरेक्टस इरेक्टस ऑल्सो नोन एज जावा एप मैन इन द सोलो रिवर, इन द बैंक्स ऑफ द सोलो रिवर. अब जो होमो इरेक्टस इरेक्टस है जिसको जावा एप मैन कहा जाता है, इसके जो ज्यादातर करेक्टर्स हैं वो एप से ज्यादा मैच करते हैं देन ह्यूमन. तो एप्स की तरह ये ज्यादा है, जैसे कि गोरिल्ला, चिंपैंजीज, ओरंगयूटन या गिबॉन्स, उनकी तरह ये ज्यादा मैच करते हैं देन एज कम्पेयर टू ह्यूमन करेक्टर्स. लेकिन इसके जो बाकी जो
करेक्टर्स थे वो बड़े ज्यादा जो है ह्यूमंस की तरह थे, भले ही वो एप की तरह दिखने में थे बट करेक्टर्स जो थे वो ज्यादा बेटर या डेवलप्ड थे, क्योंकि जो क्रेनियल कैविटी थी वो बढ़ चुकी थी फ्रॉम 750 टू 900 सेंटीमीटर क्यूब। अब हम देखेंगे कि ऑस्ट्रेलोपिथिकस में हमने पढ़ी थी कि 600 सेंटीमीटर क्यूब है, उसके बाद होमो हैबिलिस में 735 सेंटीमीटर क्यूब, और यहाँ पे 735 से सीधा जंप किया फ्रॉम 750 टू 900 सेंटीमीटर क्यूब तक। तो यानी कि इंटेलिजेंस पावर वॉज इंक्रीजिंग फ्रॉम अर्ली प्लेस्टोन इपॉक टू द मिड प्लेस्टोन इपॉक, जो कि आगे भी फर्दर इंक्रीज करेगी। इसमें जिनकी हाइट थी वो 160 टू 170 सेंटीमीटर तक पाई गई, लार्ज साइज सुपरा ऑर्बिटल रिजेस इनके पास प्रेजेंट थे, सेमी इरेक्ट पोस्चर था इनका, और इनके जो केनाइंस थे वो भी बहुत बड़े थे, प्रोगनेथस थे और चिनलेस थे। अभी प्रोगनेथस क्या होता है, प्रोगनेथस होता है कि जो जॉ होता है नीचे का जबड़ा होता है वो ऊपर वाले जो स्कल से बाहर की ओर निकला होता है। तो ये जो है स्क्रीन पे यू कैन सी इमेज शोइंग अ प्रोगनेथस स्कल, तो आपको पता चल जाएगा कि जो नीचे का लोअर जो है वो आगे की ओर ज्यादा बल्ज्ड आउट होता है एज कम्पेयर टू ऊपर वाले जो ऊपर वाले स्कल से, तो इसको प्रोगनेथस टाइप ऑफ हम कह सकते हैं स्कल जो है। तो दीज वर दी करेक्टर्स, क्योंकि एप की तरह ज्यादा थे तो दैट्स वाई देवर प्रोगनेथस। तो दीज आर दी करेक्टर्स ऑफ होमो इरेक्टस, इरेक्टस ऑल्सो नोन एज दी जावा एप मैन। अब जो इसकी जो एक साइंटिस्ट रेमन डार्ट, जिन्होंने की ऑस्ट्रेलोपिथिकस को भी डिस्कवर किया था, तो रेमन डार्ट ने क्या कहा, उन्होंने कंक्लूड किया कि ये जो जावा एप मैन है जो कि होमो इरेक्टस इरेक्टस है, इसको जो है एक ट्रांजिशनल स्टेज, एक बीच की स्टेज मान लिया जाना चाहिए या माना गया है, जो कि हमें बताती है कि किस तरह से इन बिटवीन ये जो है स्टेज है बिटवीन द वाइज मैन एंड प्रिमिटिव मैन, जो पुराने प्रिमिटिव जो थे और जो वाइज मैन है उनके बीच की जो एक ट्रांजिशनल स्टेज है उसमें रखा गया है जावा एप मैन को, विच इज होमो इरेक्टस इरेक्टस बाय रेमन डार्ट हु ऑल्सो डिस्कवर्ड द फॉसिल्स ऑफ ऑस्ट्रेलोपिथिकस। तो अब हम होमो इरेक्टस इरेक्टस के बाद आखिरी जो है मिड प्लेस्टोन इपॉक के अंदर जो फॉल करता है, इट्स होमो इरेक्टस पिकिनेंसिस आल्सो नोन एज पीकिंग मैन। अब इसको पिकिनेंसिस और पीकिंग मैन क्यों कहते हैं, बिकॉज पीकिंग इज अ प्लेस और ज्योग्राफिकल एरिया इन चाइना। तो चाइना में जो जो ह्यूमंस इवॉल्व हुए उनका नाम था होमो इरेक्टस पिकिनेंसिस, जो कि डिस्कवर किए गए थे फ्रॉम द केव्स इन द रॉक्स ऑफ मिड प्लेस्टोन इपॉक, क्योंकि हम मिड प्लेस्टोन इपॉक के बारे में पढ़ रहे हैं तो ऑफ कोर्स दे वर डिस्कवर्ड इन मिड प्लेस्टोन इपॉक इन पीकिंग चाइना बाय डब्ल्यू सी पाई इन 1924। दिस इज इम्पॉर्टेंट दैट हु डिस्कवर्ड देयर फॉसिल्स बाय डब्ल्यू सी पाई इन 1924, एंड दे हैड सम करेक्टर्स लाइक क्रेनियल कैविटी जो है वो ऑस्ट्रेलोपिथिकस ऑफ कोर्स ज्यादा होगी, ऑस्ट्रेलोपिथिकस में थी फ्रॉम 750 टू 900 सेंटीमीटर क्यूब, और इसके अंदर है फ्रॉम 850 टू 1300 सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि इंक्रीज हो गई है। इनका जो फ्रंटल रीजन था स्कल का वो ज्यादा बेटर डेवलप था देन जावा एप मैन, क्योंकि वो प्रोगनेथस थे तो इनका जो स्कल था वो ज्यादा डेवलप था, जो कि हमें अभी पढ़ा है होमो इरेक्टस इरेक्टस से। इनके जो मोलर टीथ थे वो ज्यादातर ह्यूमंस की तरह थे, क्योंकि इन्होंने पका हुआ खाना बनाना सीख लिया था, क्योंकि ही वॉज द फर्स्ट मैन टू यूज फायर, तो फायर का उन्होंने यूज करना सीख लिया था जिसके कारण उनको फूड की डाइजेशन में इजी हेल्प हो रही थी। तो उनके जो टीथ थे वो ज्यादा ह्यूमन की तरह होना शुरू हो गए, और उन्होंने शार्प टूल्स बनाना सीख लिया, तो शार्प टूल्स बनाना सीख लिया अदर देन बोन्स, उनको पता चल गया था कि किस तरह से जो है दे कैन लीड टू एन इजी मोड ऑफ लाइफ। सो दीज आर द करेक्टर्स विच शोज कि हाँ एवोल्यूशन हुई है फ्रॉम होमो इरेक्टस इरेक्टस टू होमो इरेक्टस पिकिनेंसिस। उसके बाद क्या हुआ कि बहुत ही और भी अदर तरह के जो है थोड़े से ह्यूमन टाइप ऑफ जो थे इन मिड प्लेस्टोन इपॉक में बहुत सारे जो है मैन आए, जैसे कि हेल्डरबर्ग मैन हो गया, चिनलेस मैन हो गए, नीदरथलैंड मैन हो गए। तो वो जो है इन इस पीरियड के मिड प्लेस्टोन इपॉक के एंड तक वो आना शुरू हो गए। तो इसके बाद जो शुरू हुआ वो था लेट प्लेस्टोन इपॉक। सो नाउ लेट्स स्टडी अबाउट दी लेट प्लेस्टोन इपॉक। तो यहाँ पे हम शुरू करते हैं अबाउट द लेट प्लेस्टोन इपॉक। तो हमने अर्ली प्लेस्टोन इपॉक में जो है वो पढ़ लिया है अबाउट ऑस्ट्रेलोपिथिकस एंड होमो हैबिलिस। मिड प्लेस्टोन इपॉक में हमने पढ़ लिया होमो इरेक्टस इरेक्टस एंड होमो इरेक्टस पिकिनेंसिस। अब लास्ट है लेट प्लेस्टोन इपॉक। तो इस लेट प्लेस्टोन इपॉक में हम पढ़ेंगे होमो सेपियंस, नीदरथलैंडिस, नियंडरथल मैन, नियंडरथलेंसिस, नियंडरथल मैन। द सेकेंड वन इज द होमो सेपियन फॉसिल्स एंड द थर्ड वन इज होमो सेपियन सेपियंस। तो तीन स्पीशीज आ जाती हैं,
सॉरी तीन तरह के ह्यूमन टाइप्स आ जाते हैं इन द लेट प्लेस्टोन इपॉक के अंदर. तो पहला है होमो सेपियन नीदरथलैंडिस, ऑल्सो नोन एज नियंडरथल मैन. इसको डिस्कवर किया गया था फ्रॉम द नियंडर वैली ऑफ जर्मनी इन केव. तो केव के अंदर से जो है इनको डिस्कवर किया गया था. ये जो है जब थे अपने टाइम पीरियड में, यानी कि 25,000 साल पहले जब ये थे, तब ये कहाँ कहाँ रहे? यूरोप में रहे, एशिया में रहे, नॉर्थ अफ्रीका में रहे. लेकिन 25,000 साल पहले ये एक्सटेंट हो गए. इसके फॉसिल्स को जो है डिस्कवर किया गया था बाय फुल रॉड, या फुल रॉड इन्होंने डिस्कवर किया था. तो ये 25,000 ईयर्स अगो दे बिकेम एक्सटेंट, और ये यूरोप, एशिया, नॉर्थ अफ्रीका में रहे. एंड इनकी जो करेक्टर्स थी कि अब क्रेनियल कैविटी ऑफ कॉर्ड्स इनकी ज्यादा हो गई थी एज कम्पेयर टू होमो इरेक्टस बिकिनेंसिस, जो कि थी 850 टू 1300. अब 1300 तक थी पिछले वालों की, और इसकी शुरू हुई फ्रॉम 1300 टू 1600 सेंटीमीटर क्यूब. यानी कि इनकी जो इंटेलिजेंस लेवल है वो बहुत ज्यादा हाई हो चुका था. इनका जो शॉर्ट स्टेचर, मतलब कि छोटी हाइट के थे, स्लोपिंग फॉरहेड विद लार्ज सुपरा ऑर्बिटल रिजेस, स्ट्रॉन्ग मैंडिबल एंड जॉ मसल्स, दे एब्सेंस ऑफ चिन थे, प्रोगनेथस थे, सेमी इरेक्टस थे, सेमी इरेक्ट स्टूपिंग पोस्चर था. तो दे दीज आर द करेक्टर्स ऑफ होमोसेपियन नियंडरथल नियंडरथल लेंसेज, ऑल्सो नोन एज नियंडरथल मैन. अब जो इनके बाकी करेक्टर्स थे जो बड़े इंपॉर्टेंट है लिखना, कि जो नियंडरथल मैन था ये केव ड्वेलर्स थे, बहुत अच्छे हंटर थे, एनिमल्स की हाइट को यूज करते थे क्लोदिंग के लिए, इनको पता था कि टूल्स का और फायर का यूज क्या होता है. इन्होंने शुरू किया था ब्यूरियल कस्टम, यानी कि डेथ होने के बाद जिस तरह से उनको जलाया जाता है, दफनाया जाता है, शोक मनाया जाता है, तो वो चीज जो थी, यानी कि जो इमोशंस की डेवलपमेंट हो चुकी थी वो इन्होंने मेंटेन की थी ब्यूरियल कस्टम्स को, जो है उन्होंने शुरू किया था होमोसेपियन नियंडरथलेंसेज ने. एंड ही इज सपोज टू बी द प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ मॉडर्न मैन. तो मॉडर्न मैन की सबसे पुरानी और पहली फॉर्म जो है वो होमोसेपियंस नियंडरथलेंसेज को माना जाता है, नियंडरथल मैन को माना जाता है. ऑल्सो दे आर नोन एज फर्स्ट सिविलाइज्ड मैन. He is considered as cousin of the modern man. तो modern man का इसको cousin माना गया है Homo sapiens Neanderthalensis को, Neanderthal man को. अब इसके बाद बात करेंगे हमारे पास जो है second, the Homo sapiens fossils also known as Cro-Magnon man और early modern man. तो early modern man या Cro-Magnon man कहा गया है Homo sapien fossils को. इसकी discovery जो है caves में हुई थी of northwest Italy and France. तो Italy और France में जो है Homo sapiens के fossils discover किए गए थे, और ये 10,000 साल पहले खत्म हो गए. लेकिन जब ये थे तब ये वेस्टर्न और सेंट्रल यूरोप में रहते थे, और ये जब खत्म हुए तो लास्ट ग्लेशियल पीरियड चल रहा था, जिस कारण ये खत्म हो गए. और इनकी फॉसिल्स को जो है डिस्कवर किया था मी ग्रीगोर ने, एम ई मी ग्रीगोर ने इनकी फॉसिल्स को डिस्कवर किया गया था. अब इसके करेक्टरिस्टिक्स भी है समवट ऑफ लाइक होमो सेपियंस नियंडरथलेंसेस, बट कुछ डिफरेंसेस हैं इनसे. जो डिफरेंसेस हैं सच एज दे हैड लॉन्ग स्टेचर. तो जो नियंडरथल मैन का शॉर्ट था इनका लॉन्ग है, इनका फ्लैट फॉरहेड है, विदाउट सुपर ऑर्बिटल रिजेस, दे आर विदाउट सुपर ऑर्बिटल रिजेस, इनका ब्रॉड बेसिन है. एंड क्रेनियल कैविटी इनकी अब 1660 हो चुकी है, ज्यादा है. इनकी प्रोमिनेंट चिन है, ऑर्थोगनेथस है, बाकी सारे प्रोगनेथस पड़े हैं, ये न्यू टर्म है ऑर्थोगनेथस. अब ऑर्थोगनेथस में जो नीचे का जो जॉ होता है, नीचे का जबड़ा होता है, वो ऊपर वाले जो ऊपर वाले स्कल के साथ मिला होता है, वो आगे नहीं निकला होता. तो ये चीज इसको, इस चीज को ऑर्थोगनेथस कहा जाता है, जो कि स्क्रीन पे आप इमेज देख सकते हैं, इट्स वेरी क्लियर फ्रॉम दैट. They were also cave dwellers, good hunters, carnivorous in diet. They made tools, knew the use of fire. उनको rock painting तक आती थी, ये देखो rock painting. And एक चीज की कमी थी, that they had no knowledge of agriculture and domestication of animals. This is one of the demerit that they lacked. And this is one of the merit which is present in Homo sapiens sapiens, जो कि है modern man, जो कि है very important. तो ये चीज इनके पास नहीं थी कि they had no knowledge of agriculture and domestication of animal. ये difference आ जाता है from the modern man. तो आखिरी जो है हमारे पास वो है Homo sapiens sapiens, also known as modern man.
ये जो है इवॉल्व हुआ था अराउंड 25,000 साल पहले टुवर्ड्स दी एंड ऑफ आइस एज, आइस एज के खत्म होने के बाद इनको कल्चरल एवोल्यूशन जो है इन्होंने शुरू किया, डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल, एग्रीकल्चर इन्होंने शुरू किया जो कि माना जाती है न्योलिथिक एज से शुरू हो गई है एग्रीकल्चर, विच इज ऑल्सो नोन एज न्यू स्टोन एज। तो न्योलिथिक एज और न्यू स्टोन एज से इन्होंने एग्रीकल्चर की शुरुआत की। होमो सेपियंस, सेपियंस ऑल्सो नोन एज मॉडर्न मैन। अब डिवीजन ऑफ मॉडर्न मैन अगर देखा जाए कि मॉडर्न मैन भी चार तरह के होते हैं ऑन द बेसिस ऑफ किस तरह की जियोलॉजिकल कंडीशन में वो है और जियोग्राफिकल कंडीशन में वो है, जैसे कि निग्रॉइड, काउकेजियन, ईस्टर्न, मंगोलॉइड। रिमेम्बर डिवीजन ऑफ मॉडर्न मैन इज ऑफ फोर टाइप्स विच इज निग्रॉइड, काउकेजियन, ईस्टर्न एंड मॉडर्न मंगोलॉइड। तो ये चार तरह की डिविजन हैं जो कि होमो सेपियंस सेपियंस में प्रेजेंट है नोन एज मॉडर्न मैन। तो यहाँ पे वी कैन सी ये चार्ट जो कि हमें बताता है कि किस तरह से समरी ऑफ ह्यूमन एवोल्यूशन स्टार्टिंग फ्रॉम द ड्रायोपिथिकस हमने पढ़ लिया, रामापिथिकस, ऑस्ट्रेलोपिथिकस एफ्रिकेनस से जो दो स्पीशीज निकल के आई, ऑस्ट्रेलोपिथिकस रोबस्टस, ऑस्ट्रेलोपिथिकस बॉयसाई, देन होमो हैबिलिस, होमो इरेक्टस, होमो सेपियन फॉसिल्स एंड होमो सेपियन सेपियंस। तो इस तरह से हुई होमो ह्यूमंस की एवोल्यूशन स्टार्टिंग फ्रॉम द पैरापिथिकस टू द होमो सेपियन सेपियंस। सो आई होप दैट यू लाइक दिस वीडियो एंड इफ यू डिड देन प्लीज डोंट फॉरगेट टू लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट। थैंक यू सो मच।